जंगल के मेले में एक दिन बबलू की नजर पड़ी एक शेरनी पर, नाजुक, सुंदर और शालीन सुंदरी, और उसी पल उसे अपना प्यार मिल गया। लेकिन जब यह खबर रिपोर्टर तोता ने राजा शेर सिंह तक पहुंचाई, तो उसकी दहाड़ से पूरा जंगल कांप उठा। एक बंदर मेरी बेटी के साथ। शेर सिंह ने पूरे जंगल समाज की सभा लगाई और कहा, 3 चुनौतियां दी गयी, हिम्मत, समझदारी और त्याग की। बबलू ने मगरमच्छों से भरी झील को पार किया, अंधेरे जंगल की भूल भुलैया में रास्ता ढूंढा, और जब पूछा गया, अगर हम इनकार कर दें तो क्या करोगे, तो मैं सुंदरी की खुशी के लिए पीछे हट जाऊंगा। ये त्याग भरी बात सुनकर शेर सिंह का पत्थर सा दिल पिघल गया। और फिर शादी के गीत बजे। शेरनी और बंदर की अनोखी जोड़ी ने सबका दिल जीत लिया, क्योंकि जब प्यार सच्चा हो तो जंगल का राजा भी सिर झुका देता है।